नमस्ते दोस्तों, अरिजीत गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर अभी हमने आपके इसको पहले बृहद पूर्ण चंद्र रस के बारे में बताया था। वो एक बहुत दिव्य रस है, इसके सेवन से बहुत लाभ होता है। अब हम जो आपको बताएंगे उसका नाम तो आप जानते हैं, लेकिन आपने कभी उसे काम में नहीं लिया और कुछ उसके अंदर भ्रांतियां हैं। इस रस का नाम है महालक्ष्मी विलास रस। महालक्ष्मी विलास रस, जो लक्ष्मी जी के साथ विलास होता है, वो ऐसे भगवान का बनाया हुआ ये जो रस है महालक्ष्मी विलास रस, आयुर्वेद महान है। आयुर्वेद के अंदर जितनी दवाइयों के नामकरण है वो इतने प्यारे हैं कि अंग्रेजी दवाइयों में ऐसे नाम है ही नहीं। महालक्ष्मी विलास रस अधिकतर बीमार लोग भी जानते हैं और बहुत से भी जानते हैं कि भाई जुकाम हो गया तो लक्ष्मी विलास रस की गोली ले आओ। सिर में दर्द हो गया कि महालक्ष्मी विलास रस की गोली ले आओ। 2 गोली खा ली, 4 गोली खा ली, आराम नहीं आया। तो देखिए, ये कंपनियों वालों ने पैसे कमाने के हिसाब से, सेल बढ़ाने के हिसाब से लक्ष्मी विलास रस के नाम से टैबलेट निकाल दी। सिर दर्द में देने लग गए, जुकाम के अंदर देने लग गए। भी ऐसे वेद लिखे ना लिखे इस तरह से निकालो, ये गलत है, शास्त्र के विरुद्ध है। महालक्ष्मी विलास जहां नाम आता है उसके अंदर स्वर्ण भस्म यानी कि सोने की भस्म, ये एक खास चीज उसके अंदर कंटेंट्स में, महंगी कंटेंट स्वर्ण भस्म। और इस महालक्ष्मी विलास रस को लोगों ने यहाँ तक ही सीमित कर लिया कि खांसी और जुकाम यहाँ तक ही इसको लेने लग गए। इसके और उपयोगों की ओर ध्यान नहीं गया। ये महालक्ष्मी विलास रस शनिपात में काम करता है और जिनका लिंग शिथिल हो जाता है, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, जिनका लिंग शिथिल, शिथिल का मतलब इधर मोड़ो इधर मुड़ गया, इधर मोड़ो इधर मुड़ गया, इस तरह की उसमें शिथिलता आ जाती है, तो इसके अंदर ये बिल्कुल बहुत जबरदस्त काम करता है। और वीर्य के अंदर अगर कोई तरह के विकार आ जाते हैं, वीर्य का पतलापन, वीर्य में चाशनी जैसा रंग, इस तरह के कई विकार, वीर्य विकार होते हैं, उन सबको ये ठीक करके वीर्य को अपने असली रंग के अंदर ये लाता है महालक्ष्मी विलास रस। और इसके अलावा ये लिखते हैं यहाँ तक वैद्य राम नारायण शर्मा की, मरते समय जब शरीर ठंडा हो जाता है तब इस दवा से उपकार होता है। अब आप देखिए कि मरते वक्त जिस आदमी के प्राण निकलने वाले हों और उसको उस वक्त ये दवा दो तो उसके अंदर चेतनता आ जाती है, तो वो दवा कोई मामूली दवा नहीं होगी। ये साफ लिखा है इन्होंने कि मरते समय जब शरीर ठंडा हो जाता है तब इस दवा से उपकार होता है। अब मैं आपको इसके कंटेंट्स और इसके बनाने की विधि बताता हूं। और ये विशेष करके वीर्य की कमजोरी और वीर्य के अंदर जो भी खराबी है उसको ठीक करता है, और लिंग का ढीलापन ये ठीक करता है। इसके अलावा शरीर को ताकत देता है। और ये कैसे बनता है और इसमें क्या क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये हर फार्मेसी बनाती है महालक्ष्मी विलास रस। इसके अंदर वज्रावक भस्म 46 ग्राम, शुद्ध गंधक 13 ग्राम, बंग भस्म 12 ग्राम, शुद्ध पारा 6 ग्राम, शुद्ध हरताल 6 ग्राम, ताम्र भस्म 3 ग्राम, कपूर 6 ग्राम, जावित्री और जायफल प्रत्येक 6-6 ग्राम, बिदारा के बीज और धतूरे के बीज, देखिए धतूरे के बीज शुद्ध करके डालते हैं, प्रत्येक 12 ग्राम, सोना भस्म 4 ग्राम। इसमें सबसे ज्यादा मात्रा सोना भस्म के 4 ग्राम की कितनी कीमत होती है? अब देखो, मेरे को हिसाब लगाना नहीं आता, बाकी बहुत कीमत होती है। 4 ग्राम ये सब लेकर के
और पारा और गंधक की कजली बनावें। फिर इसके बाद इन सब दवाओं को मिला करके और 243 मिलीग्राम की गोली बनावें। 243 ग्राम का मतलब हुआ 2 रत्ती की गोली बनावें। और पान का रस या दूध अथवा शहद के साथ इसका सेवन करें। इससे जो शुक्र का नाश हो गया, जिन्होंने हस्त मैथुन करके अपने शुक्र का, चाहे किन्हीं कारणों से हस्त मैथुन को ही दोष क्यों देते हैं, जिन्होंने बहुत ज्यादा परिस्त्री गरम गमन या बहुत ज्यादा सहवास करके अपने शुक्र का वीर्य का नाश कर लिया, उनके लिए अत्यंत लाभदायक है ये। और प्रमेय यानी कि पेशाब के साथ में धातु का जाना और लिंग शैथिल्य, लिंग का ढीला हो जाना इत्यादि बीमारियों में फायदा करती है। और सन्निपात बुखार की रामबाण दवा है। और वीर्य के अंदर जितने भी दोष है सबको ये ठीक करती है। और ये मैंने बता ही दिया कि मरते समय शरीर ठंडा हो तो उस वक्त दवा का इसका इस्तेमाल अगर किया जाए तो मुर्दे में एक बार जान आ जाती है, यानी कि उसकी सांस चलने लग जाती है। ये उस वक्त भी काम आती है। इस दवा का नाम महालक्ष्मी विलास रस ये मिलता है। मैंने कल भी 2-3 फार्मेसियों के नाम बताए तो एक मेरे पास मैसेज आया कि इन फार्मेसी वालों ने क्या आपको कमीशन दे अब मैं क्या बताऊं, मैं क्या तो लूंगा और क्या मैं दूंगा। तो मेरे को कोई इस चीज का गिला शिकवा शिकायत नहीं, और न मैं कोई से डरता हूं। जो आज की तारीख के अंदर, क्योंकि हमें आज से मतलब है, वर्तमान से मतलब है और अभी से मतलब है। अभी का मतलब आपने मेरी रिकॉर्डिंग सुनी और आप बाजार में निकल गए, मेरे को उससे मतलब है। उसके पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ उससे कोई लेना देना नहीं। जो गया वो लौट कर नहीं आएगा, जो जाएगा वो भी लौट कर नहीं आएगा। तो आज के अंदर, आज की तारीख के अंदर जो सबसे अच्छी फार्मेसियां हैं, मैं उनके नाम आपको बताऊंगा। मुझे कोई फार्मेसी का डर नहीं लगता। नंबर 1 फार्मेसी झंडू, नंबर 2 ऊंजा, नंबर 3 वैद्यनाथ, और नंबर 4 इसको ज्यादा पुराना, ज्यादा समय नहीं हुआ है, दीनदयाल नाम की फार्मेसी है, शायद ग्वालियर की हो सकती है। तो दीनदयाल फार्मेसी का मैंने जो भी प्रोडक्ट काम में लिया है, और आपको अगर मेरी बात पर यकीन नहीं है तो दीनदयाल फार्मेसी का आप केसर और चंदन का शरबत 1 बोतल घर पे ला करके बनावें, आपको मालूम पड़ेगा कि ये क्वालिटी देता है। और दीनदयाल फार्मेसी ही पहले कपूर रस दिया करती थी, अब बंद हो गया। और इसी तरह ये बादाम का शरबत भी बहुत बढ़िया देती है। और दीनदयाल फार्मेसी हर अपने प्रोडक्ट की रेट तो ज्यादा रखती है, लेकिन हमें उसका कोई गिला नहीं, लेकिन प्योरिटी देती है। इसका आमल की रसायन बिल्कुल काले रंग का आता है। आंवले का जो रसायन होता है, आमल की रसायन, उसका सेवन कीजिए। जो गरीब आदमी है, आमल के रसायन का सेवन कीजिए। वो सब फार्मेसियों से बड़ा आता है। ऊंजा फार्मेसी की जवाहर मोरा बहुत बढ़िया आती है। ये जो फार्मेसियां हैं ये बढ़िया हैं। देखिए, हो सकता है मेरा ज्ञान ज्यादा दूर तक नहीं हो, और भी कई अच्छी फार्मेसियां वेलकम, मैं उनका भी स्वागत करता हूँ। डाबर भी अच्छी है, वेद वो या अपने और भी जो है महर्षि वगैरह, ऐसी कई फार्मेसियां हैं। तो इतना देखिए, मुझको अनुभव नहीं है। जो मैं जानता हूँ रनिंग में जो अच्छे हैं, जिनके मैं प्रोडक्ट काम में लेता हूँ, उनके नाम मैंने आपको बता दिए। आप ये महालक्ष्मी विलास रस, इनका झंडू का, ऊंजा का खरीदिए, सबसे बढ़िया आता है। ऊंजा फार्मेसी का हर प्रोडक्ट अच्छा है, और इनको काम में लीजिए। और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्स।